जब लोगों को खांसी या सर्दी होती है तो कई लोग केमिस्ट से इन्हेलर खरीदते हैं। ये सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये केमिकल से बना होता है, ये बिल्कुल भी प्राकृतिक नहीं है। आप इन इन्हेलर को घर पर बना सकते हैं। यहाँ 3 तरीके हैं। ये देखिए, ये अजवाइन है और ये आपके घर में होगी। एक पैन ले और उसमें अजवाइन को कुछ मिनट के लिए भून दे, तब तक कि उसमें से खुशबू ना आने लगे। आंच बंद कर दे और इसे एक रुमाल में रख ले। रुमाल बांध ले, सूंघे और छाती पर भी रखे। इसे नियमित रूप से करने से आपकी सर्दी और खांसी कम हो जाएगी। अजवाइन और नमक। एक पैन ले, उसमें नमक और अजवाइन को तब तक भून ले जब तक कि वह गर्म ना हो जाए और उसमें से महक ना आने लगे। आंच बंद कर ले और फिर इसे रुमाल में डालकर बांध ले। इसे सूंघे और अपनी छाती पर लगाए। नमक इन्हेलर को लंबे समय तक गर्म रखने में मदद करता है। कुछ कपूर जो आप आरती के समय जलाते हैं। अजवाइन, लौंग और कुछ बूंदे नीलगिरी का तेल लें। पोटली बनाकर दिन भर सूंघते रहे या सीने पर रखें। ये वास्तव में आपकी खांसी और सर्दी के इलाज में मददगार है। इसलिए केमिकल इन्हेलर का उपयोग करने के बजाय इन प्राकृतिक उपचारों का उपयोग करें। ये आपको सुरक्षित रखेंगे, कोई भी रासायनिक दुष्प्रभाव नहीं चाहता है, तो इसे जरूर आजमाइए।